आप सभी का स्वागत है वीवीएल न्यूज़ पर सही विराट लाइव न्यूज में। आपको बताने वाले हैं इस वक्त एक बड़ी खबर की मुंबई की लोकल महाराष्ट्र में लगातार कोरोना के केस कम होते जा रहे हैं। वहीं में महाराष्ट्र सरकार ने अनलॉक भी शुरू कर दिया है। आपको बता दें कि महाराष्ट्र की मुंबई लोकल जो है उस वक्त 15 जून के बाद फैसला लिया जाने वाला है। लेकिन इस वक्त एक बड़ी खबर आ रही है कि मुंबई लोकल महिलाओं के लिए चालू कर दी जाएगी। इस वक्त एक बड़ी खबर पहले महिलाओं के लिए चालू की जाएगी। सूत्रों के मुताबिक 15 जून के बाद फैसला लिया जाएगा कि मुंबई की लोकल कब चालू करनी है। स्थिति को देखते हुए मुंबई की लोकल चालू की जाएगी। केंद्र सरकार और राज्य सरकार दोनों मिलकर इस पर मंथन करेगी। इस वक्त एक बड़ी खबर, लेकिन एक बड़ी खबर निकल कर आ रही है कि महिलाओं के लिए लोकल ट्रेन चालू हो जाएगी।